औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। सबसे पहले तमाम भाई मेरी तरफ अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करें ना तुम सारे बिरा ठीक ठाक खैर वाफिया ना तो मैं तो आपका होस्ट कैमरा साहब सारा यूट्यूब चैनल चलता फिरता से ज़्यादा नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह टेम्पो जो है ना वो सारे गंगे हवा मरानी मैं मरवा गई नाज़रीन सैंपल आए गिन अल्हम्दुलिल्लाह हम देखो के रिजल्ट किस टाइम आते सैंपल दूजे तो रिता अगू रिता तो बैक साइड तो भी रहना उन्होंने सैंपल किए चलो इन बारी तो वाल इंशाल्लाह रहना नवे ही तरीके नाज़रीन सैंपल लिते सन नवे तरीके रात मेरे इरादा थे मैं कि जाली हवा मरवा गई क्योंकि जाली के नाल भी बड़ा फर्क पै वेंदे गड्डी का साह सुखा आ वेंदे गड्डियाँ नाज़रीन खड़े थे तकरीबन 5 नंबर जो है ना वो है पहला सारा उम्मीद करें कि इंशाल्लाह सारी गड्डी ही लग सी चलो मैं जड़ा काम सारे कम थी वो तो करूँ ना जड़ा काम उन्होंने वो आप आ करे सन 12 बजे तक अगर दसा रहे ना वल इंशाल्लाह उम्मीद है कि सारी गड्डी जड़ा है ना टाइमों टाइम ही लाए वैसी तो कोयले की भी सूरत हाल खराब से खड़े कोयले तो गड्डियाँ आदमी का नहीं लग जाए खड़े हालात मंदा है हाले डबल कमीशन से गड्डियाँ लोड नाज़रीन थी ना खड़े ये उत्थे वाल पता लग सी के बाकी डबल कमीशन की गड्डियाँ लोड थी खड़े कहानी थी खड़े अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन अल्लाह के फजल करम नाल गड्डी जड़ा ना सारी लांदी भी फोन सा को आ गए वेंदे पे सा को फोन आया मेले लांदा कि गड्डी तुसें किन्ना असें जड़ा ना निकल नहीं रही रोला पे के सारी गड्डी दा क्या पता करो ना बंदे रोला नहीं पाएगा यार कोई तरह गाल करना चाहते हो मगर यार मेरे को नंबर करनी मेरी दिन गाल करवा से बस इतनी को निकाल की थी सबर करो थे बिया बंदे को चीज लोग सबर कर गाड़ी खड़ी है अबू भाई जा तक कौन है अब हम बन आश्रम ख्याल काका पर चेक चल लगी अपनी बजाय पे हाली पता मुझे कोड में दवाल पर पर ऊपर भी गड्डी आंदी भी है गेट खोली थे खड़े गड्डी में अल्हम्दुलिल्लाह से फैक्ट्री के अंदर दाखिल थी हैं पिछली दफ़ा असा इतना गड्डी ला के ये ही याद होते इन दफ़ा देखो कि गड्डी कि ले क्योंकि इन साइड ते भी जगह है माल लाने दी ते इन साइड से तो काफ़ी पई है ना आखिर किसी कंडे के सामने मैं कर ले कंडे वाला रोटी खाने गया होते कंडे वाला आवे तो कंडा करवाने कंडा करवा ते वाले इंशाल्लाह रोजे की गड्डी
यहीं साइड दे ही ले सूँ कन्फर्म वाली गल है, क्योंकि बंदा जा बने दा आखड़े मैं कोई गैस थी ना पे। अल्हम्दुलिल्लाह से तरपाल खुल गई दिन, रसे भी खोल गई दिन, रसे से खोल खोल तो कैसे गए ना ये उतली जाए इंसान बैठे हवा शवा लगी थक तो वेंदे इंसान, थोड़ा जा कम ही होंदा। सारी वारी आंदी है नाज़रीन, लेबर कोई भुख पाई वेंदी है, लेबर रोटी खाण वेंदी है। पिछले दफ़ा भी आए हैं लेबर रोटी खाण गई पी, हुण आए हैं हुण भी लेबर रोटी खाण गई पी। जमादार है पल्लेदार है जो कला आप थोड़ा थोड़ा तरला तो पक रहे ना पे कि चलो भी है ना तो 50-100 गट्टू तो ला मरे सी, ये पिछले पिछली धांक बची खड़ी सारी, ये तो ला मरे सी जमादार। मेहनत ना यार सारा कोई थी वेंदे, मेहनत करो ना सब कुछ थी वेंदे, कम थींदा ये करन ना। रोटी असां भी खावणी भुख साकू लगी खड़ी है, लेकिन असां कभी लाए वैसी बात सुकून दा मंद रोटी खा सूँ कितें फोन करने रईस को पूछते हैं क्या सूरत हाल है। माशाल्लाह से खाना शाना खा ते आ गए हैं, तो लेबर भी खाना शाना खा ते दोबारा भला आ गई। सारे नाल ले रहे मार खा ये भी आ गए शुद्ध खड़े थे घी घी गति करें यार सारा नंबर लवाओ। मैं यार लाग वैसी परेशान ना थियो, बस पटे शटे भी खुले पे लेबर एडू पाएगी अल्लाह के बंदे हो, अल्लाह के घंटे रेट के गड्डी को चाह पट मेरे इंशाल्लाह। गाल नाज़रीन इन बारी असां की खड़े हैं जमपीर खनौट ने असां फ़िलहाल जवाब दिते कि फ़िलहाल आर्डर के नहीं तो सारा माल जड़ा है ना इंशाल्लाह उम्मीद है कि बना भी सही तो शाम को 8 बजे पड़ सी। तो जमपीर रबता किते उन्हें आगे 34,000 रुपये खर्चा इतना मेन था, अगर 26,000 एक होंगे 1300 एक होंगे, इनके वो एक्स्ट्रा भी खर्चा है। तो इतना जड़ा है ना तोरा खर्चा हो सी 34,000 रुपये वो दो तो बेशक आवन मैं डन कर इंशाल्लाह जरा नहीं तू खाली करते तकरीबन जमपीर ही छठे सूँ हाँ उतों आते इंशाल्लाह लदी जरा ना कोला लोड करते फैसलाबाद खुले आने का आर्डर नाज़रीन भी क्या अल्लाह के हुक्म नाल टप टप पिछा मार। हाँ जी नाज़रीन तकरीबन बोरे तो लगते रहे सारे लहा तो ये जड़ा फट बोरे फट देन ना जड़ा माल बच बचते मक्की खुली मक्की जी बिच होंगी है वह बची हुई है वह चाहते हैं मिलेंगे पे मेल तो गड्डी का करवे खाली कंडा देखो ना तकरीबन फुट तले तो नाज़रीन गुप्पी पे तले इतने तो बोरे फट वेंदे क्योंकि बोरे जड़े ना ये होंगे बिल्कुल ही पुछे बोरे होंगे कहीं खाते थे करेंगे ताकि जेड़े बोरे चिरी ना लगे ना वो बोरे नहीं मक्के के पास ला रहे ताकि इन्हों का काम चल रहा क्योंकि इन्होंने भी था ना उन्होंने चिरे फाड़े ही करने होंगे बाकी इन्होंने दोबारा काम जड़ा ना ये बोरे कहानी इन्होंने इन्हीं वास्ते ये मामलात बन देंगे जो बुथे बोरे होंगे ना फट वे यही वास्ते ये जरा ना तकरीबन आधा घंटा भी रखी क्योंकि जो माल पे ना ई बारी माल ही पहुँचाता है आधे घंटे तीन इंशाल्लाह ये किराया करे सी गड्डी कंडा करवाने कंडा करवाते तो किराया गिनने तो किराया गिनते इंशाल्लाह वाले दिन निकलते हैं अब कोयले वाले पास गड्डी ये माशाल्लाह जी झकास गड्डी है नाज़रीन बड़ी आउट क्लास गड्डी बनी खड़ी है ना बम्पर चेक करो ना ये 70 लेकिन बम्पर माशाल्लाह फैंसी बनाया है इन्होंने बड़ा प्यारा बम्पर बनाया। हाँ जी नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह मिल दे गेट तो कड्डी भी ने अल्लाह के फजल करम दे नाल किराया नाज़रीन जड़ा है ना असां अल्हम्दुलिल्लाह घिन गए बिल्कुल हम निकले भी हैं जमपीर गड्डियाँ इलेक्ट्रॉल आए खड़े इंशाल्लाह अज़ीज़ अल्लाह के हुक्म नाल ये नाज़रीन वेस्ट इंडीज़ के मुल्क के बंदे आए नहीं तो दिखावा मैं ये पाक इन्हें को ना कंडे लग देन ना कुछ ना कान जमादार आंदा पे खैर हुए जी चाचा पैसा मजदूरी इनाम दे दिया है दे दिया पता करो जाओ सही है हम मैं खड़ा हूँ जा पता करा नाम मसला नहीं है यार जा यार इनाम गिनण आ गए जिम्मे इनाम खादी वेंदे अब वेस्ट इंडीज़ के मुल्क लिया देख नाज़रीन वेस्ट इंडीज़ के मुल्क के बंदे नहीं आए
असल ने शुद्ध सच्चे ने एक बंदा को कई हरकत कर गई ना शुद्ध दे नाल इन्हां दा इनाम चाह दे ना बंदा भज गए वो हुण शुद्ध जेह्ड़े ना ही गल डरे वदन के जेड़ा भी गड्डी वाला आंदे उंदे को तशवीश कर कि बाकी इनाम दी कर दी क्योंकि 3-4 बंदे होंदे इन्हां दे इनाम गिना ले असां तो इनाम दित्तियां ने मैं तो बिल्कुल को आके मैं बन तस्दीक कर रहा तू असां इनाम मैं के हैं पूरी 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 छड़ा के नादरीन पूरी पूरी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वजन की छूट नादरीन आई 80 किलो की ते वजन सारा कुटे हाथ दोनों हाथ पे तुझ के दो हैं चलो बस इकने क्यों आप निकलते हैं क्या रुकना आप नहीं कहीं टप टॉप नादरीन मैंने जामपीर इंशाल्लाह सवेरे सारे लौटेंगे देखो वाल क्या थी जेड़े फिर नवे साढ़े यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर गिनो घंटी का बटन दबाना वो नहीं भूलना इंशाल्लाह अजीज अगली वीडियो के नाल कल हाजिर थी अज दो आपके होस्ट को इजाजत